नमस्कार दोस्तों। आज हम एक भव्य और आलीशान मंदिर के दर्शन करेंगे जिसका नाम स्वामी नारायण मंदिर है, जो कि नागपुर के पास स्थित है। इसका निर्माण कार्य 2008 में शुरू हुआ था और इसका उद्घाटन 2013 में। स्वामी नारायण मंदिर एक बड़े मंदिर परिसर के रूप में इसको विकसित किया गया है, जिसे पारंपरिक गुजराती स्थापत्य शैली में बनाया गया था। स्वामीनारायण मंदिर अत्यंत ही सुंदर और मनमोहक वास्तुकला का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। रात्रि का दृश्य और प्रकाश शो अद्भुत और मनमोहक हैं। इसलिए यदि आप दिन में मंदिर नहीं जा पाएँ तो कोई बात नहीं। मंदिर के आसपास हरा भरा क्षेत्र, बगीचा, पेड़ पौधे बहुत अच्छी तरह से बनाए हुए हैं। मंदिर परिसर में कुछ रेस्टोरेंट भी है। मंदिर में मूर्तियों के ऊपर की गई नक्काशी और दीवारों और पिलरों पर की गई सुंदर आकृतियाँ बहुत ही मनमोहक है। मंदिर की वास्तुकला अद्भुत है, जिसमें जटिल नक्काशी और एक शांत वातावरण है जो भक्ति के अनुभव को और भी बढ़ा देता है। मंदिर का रखरखाव अच्छी तरह से किया गया है। इसके आसपास का वातावरण काफ़ी साफ सुथरा है और एक सुंदर प्राकृतिक उद्यान है। अंदर भगवान स्वामीनारायण की दिव्य मूर्ति गहरी भक्ति और शांति का वातावरण बनाती है। नागपुर स्थित BAPS श्री स्वामीनारायण मंदिर उन लोगों के लिए ज़रूर जाना चाहिए जो एक स्थान पर शांति, भक्ति और सांस्कृतिक विरासत की तलाश में हैं। स्वामीनारायण मंदिर पूरे भारत में प्रसिद्ध है। यहाँ प्रवेश निःशुल्क है। लाइट एंड साउंड शो के लिए भी टिकट की आवश्यकता नहीं है। शो का समय शाम को 7:30 बजे से है। मुख्य मंदिर के नीचे नीलकंठ मंडपम देखना न भूलें। इस मंदिर का आभा मंडल आपको शांति और सुकून का एहसास कराता है, जो अंततः आपके मन को भक्ति में बदल देता है। नागपुर में होने पर यह जगह ज़रूर देखें। रोशनी का आनंद लेने के लिए शाम के समय आना अच्छा रहेगा। यह एक बेहद खूबसूरत और शांत जगह है। शाम के समय रोशनी इसे और भी खूबसूरत बना देती है। यहाँ साफ़ सुथरे शौचालय भी हैं। यहाँ एक फूड कोर्ट भी है और खाने का स्वाद लाजवाब है और पार्किंग की सुविधा भी उपलब्ध है। यह मंदिर एयरपोर्ट से 12 किलोमीटर और रेलवे स्टेशन से 8 किलोमीटर है। तो आप सब बताइए, ये मंदिर देखने कब आ रहे हैं? कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। जय श्री नारायण। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल अवश्य सब्सक्राइब करें। आइए अब मैं आपको मंदिर के साउंड एंड लाइट शो पर ले चलता हूँ, जहाँ आप बहुत एंजॉय करेंगे। पूरा नहीं लेगा ले तुम्हें थोड़ा। हाँ, लेजर शो भी है भाई। हाँ, वीडियो। आज से हजारों साल पूर्व भारतीय ऋषियों ने कठिन साधना के द्वारा अपनी आत्मा में परमात्मा का साक्षात्कार किया। साधारण मनुष्य भी परमात्मा की भक्ति उपासना से परम शांति का अनुभव कर सके। इस हेतु उन ऋषियों ने अपनी आत्मा में दृश्यमान परमात्मा की मूर्ति को बाहर भी प्रस्थापित करने का संकल्प किया और जिस प्रकृति की गोद में रहते हुए उन्होंने भगवत साक्षात्कार किया था, उस प्रकृति के विविध अंगों से ही सुंदर मंदिर की परिकल्पना की। उन पर्वतों की प्रतिकृति है मंदिर के उत्तुंग शिखर। पेड़ के मजबूत तने और कोमल शाखाओं की झांकी मिलती है मंदिर के स्तंभ तोरण में। पृथ्वी पर प्रवाहमान जीवनदायी जल तत्व की याद दिलाते हैं मंदिर के कलश।